चलिए सुनते हैं ऐसी कहानी जो हमें सिखाती है मुश्किल हालात में भी हार नहीं माननी चाहिए। एक छोटा पक्षी पेड़ पर घोंसला बना रहा था। अचानक तूफान आया, तेज हवा और बारिश ने उसका घोंसला तोड़ दिया। पक्षी टूट सकता था, लेकिन उसने हिम्मत नहीं हारी। बारिश रुकते ही उसने फिर से टहनियां इकट्ठी की और नया घोंसला बना लिया, पहले से भी मजबूत। सीख यही है, मुसीबतें हमें गिराने नहीं बल्कि मजबूत बनानी आती हैं। दोस्तों, जिंदगी में आने वाली मुसीबतें हमें गिराने नहीं आती, वो हमें और मजबूत बनाने का सबक देती हैं। याद रखो, तूफान के बाद ही सबसे खूबसूरत इंद्रधनुष दिखता है।